जमीन खोदकर जैसे एक कीड़ा बाहर निकलता है, झाड़ियों से चिड़िया का बच्चा निकलकर उसे दबोच लेता है। चिड़िया के बच्चे को कीड़ा बहुत प्यारा लगता है, इसलिए वह उसे अपने साथ घर ले जाने लगा। दोनों एक साथ किताबें पढ़ते, एक साथ सोते और एक साथ खूब मस्ती करते हुए दिन गुजारते। आज इसने कीड़े को कैप और सैंडल पहना दी। एक रात जब चिड़िया का बच्चा सो के उठा तो कीड़ा वहां पर नहीं था। यह देख वह परेशान होकर इधर उधर ढूंढना शुरू कर देता है। तभी देखता है कि उसका भाई एक कीड़ा खा रहा होता है। उसे भाई पर गुस्सा आ गया, उसने भाई को पटक दिया। उसके मुंह से कीड़ा बाहर आ गया। उसे लगा कीड़ा मर गया, मगर जैसे ही कीड़ा थोड़ी सी हरकत करता है वह कीड़े के साथ प्यार से खेलने लगता है, लेकिन वह असली दोस्त नहीं था। तभी वहां पर उसका असली दोस्त आ जाता है। वह कीड़े को फेंक देता है और अपने दोस्त के साथ खूब मस्ती करने लगता है। वैसे आप अपने प्यारे से दोस्त का नाम कमेंट